अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, बखैर आफियत होंगे। वेलकम टू अनदर वीडियो आपके अपने चैनल पे स्कैनर वाला। और आज हम आपके लिए लाए हैं कुछ मज़ीद ट्रबल कोड और उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। और ये ट्रबल कोड्स हैं जी P0300, P031301, 302, 303, 304। ठीक है। रैंडम मल्टी सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड, सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्टेड, 2 मिसफायर डिटेक्टेड, 3 मिसफायर डिटेक्टेड एंड 4 मिसफायर डिटेक्टेड। तो अभी हम देखते हैं कि इसमें कौन कौन सी रीज़न हो सकती हैं, किन वजह से हमारे पास ये ट्रबल कोड आता है। ठीक है, तो चलें देखते हैं, वीडियो के साथ बने रहें। ओके गाइस, तो जैसे आप देख सकते हैं जी कि इसमें क्या होता है हमारे पास। तो फर्दर उसकी इतनी ज़्यादा जो डिटेल्स में नहीं जाते हम, जो कंपनी ने मेंशन की हुई है, लेकिन हम इसमें ये चेक करते हैं हमारे पास ट्रबल्स कौन कौन से। ओपन और शॉर्ट इन इंजन वायर हार्नेस, तो इंजन के जो सेंसर्स हैं या इंजन के जो भी राउंड्स हैं आपने वो चेक कर लेने हैं और उनके कनेक्शन चेक कर लेने हैं। वैक्यूम होस कनेक्शन, तो जो जिस जगह से गाड़ी सक्शन लेती है आपने उनको चेक कर लेना है। स्पार्क प्लग्स को चेक कर लेना है, इग्निशन कॉइल्स को चेक करना है, फ्यूल इंजेक्टर्स को चेक करना है, फ्यूल प्रेशर चेक करना है, फ्यूल लाइन चेक करनी है, फ्यूल पंप असेंबली चेक करनी है, मास्टर फ्लो को चेक करना है, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर चेक करना है, कंप्रेशन प्रेशर चेक करना है, वाल्व टाइमिंग चेक करनी है, पीसीवी वाल्व पॉजिटिव क्रैंककेस वाल्व को चेक करना है और इनटेक सिस्टम को चेक करना है। तो ये सारी चीज़ें आपने क्या करना है, चेक करनी है। और कैसे चेक करनी है तो ये भी हम इस वीडियो में आपको चलें बता ही देते हैं जी दोस्तों। तो सबसे पहले आपने ये करना है कि इंजन को स्टार्ट करके एक एक इंजेक्टर को रिमूव करके एक एक इंजेक्टर का कनेक्टर उतार के आपने चेक करना है कि इसके साथ मिसफायर कम या ज़्यादा होता है या नहीं होता। तो इससे आपको ये आइडेंटिफाई हो जाएगा कि कौन से सिलेंडर में मिसफायर हो रहा है। अगर तो मल्टी सिलेंडर मिसफायर का आ रहा है तो उसका मतलब ये है कि 4 के 4 जो सिलेंडर्स हैं उन पे मिसफायर कनेक्ट हो रहा है। तो उसकी वजह जो होती है, तो या तो आपका फ्यूल इंजेक्टर फ्यूल काम नहीं कर रही है, आपके स्पार्क प्लग वीक हो चुके हैं, या आपके इग्निशन कॉइल्स का जो ग्राउंड या पॉजिटिव है वो ठीक नहीं होता। तो अगर 1 सिलेंडर का आ रहा है, जिस सिलेंडर का भी आ रहा है, तो ये लेफ़्ट साइड जो है यहाँ से ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है और ये 4 है। ठीक है, तो आपने इन सब को क्या करना है, चेक कर लेना है और कंफर्म कर देना है कि कौन सी साइड से जो है तो मिसफायर हो। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने स्पार्क प्लग को चेक करना है। स्पार्क प्लग को जैसे इधर बताया गया है कि आपने उतार के स्पार्क प्लग को, ठीक है, कॉइल के ऊपर लगा के, और दूसरा कोई स्पार्क प्लग अगर गाड़ी में लगा दें तो बेहतर होगा। ठीक है, या फिर आपने बाकी कॉइल्स ये आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने कॉइल के ऊपर यहाँ पे इग्निशन का करंट और ग्राउंड जो है तो ये 2 पिनों पे चेक कर लेना है। ठीक है, और 2 जो पिन हैं वो IGT और IGT-F है। इसके अलावा जो है तो ये कंपनी रेफ़र करती है कि आपने इस तरह जो है तो ग्राउंड के साथ कनेक्ट करके, बॉडी ग्राउंड के साथ, और ये स्पार्क प्लग को आपने ऐसे चेक करना है। और ऐसे चेक करके आपको कितने स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस 10 ohm और मोर। ठीक है, इफ़ द रिजल्ट इज़ नॉट एज पर क्लेम द स्पार्क प्लग देन, और इसका जो है तो 10 ohm तक अलाउड है। ठीक है, तो आपने इसको चेक कर लेना है। 10 ओम या इससे कम आएगा, अगर इससे ज़्यादा आता है तो फिर आपके स्पार्क प्लग में प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपने ये स्पार्क प्लग की जो टिप है चेक कर लेनी है, इसके अंदर जो उसका गेज है वो चेक कर लेना है कहीं यहाँ से शॉर्ट तो नहीं। उसके अलावा जैसे आप देख सकते हैं ये इधर इसको गेज कर रहा है। ठीक है, इलेक्ट्रोड गैप, तो ये गैप आपने इसका जो है तो वो चेक कर लेना है और उसको स्पेसिफाई कर देना है। अगर आपको चाहिए कि गैप कितना होना चाहिए तो 1.1 mm होना चाहिए। ठीक है, मैक्सिमम गैप जो होना चाहिए 1.1 mm होना चाहिए जी। तो जैसे आप देख सकते हैं ये है हमारा इनटेक मेन फोल्ड। ठीक है, ये जो थ्रॉटल बॉडी के साथ ये लगा हुआ है, आपने यहाँ से चेक कर लेना है इनटेक मेन फोल्ड को कि सारा कुछ इसका ठीक है या नहीं है। और इसके अलावा इसको जितने भी वैक्यूम पाइप्स लगे हुए हैं वो आपने चेक कर लेने हैं। और ये स्पार्क प्लग, इग्निशन कॉइल्स चेक कर लेनी है, फ्यूल इंजेक्टर्स चेक कर लेने हैं, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर चेक करना है। तो ये सारी चीज़ें जो है तो इस ट्रबल कोड के साथ लिंक हैं। लेकिन अगर इसके बाद फिर भी आपका मसला हल नहीं हो रहा तो इसका मतलब ये है कि आपके जो इंजन के अंदर कोई मैकेनिकल फॉल्ट है
उसके टैपर या कुछ भी हो सकते हैं। तो ये जैसा आप इधर देख सकते हैं कि इसने जो है तो कंप्रेशन गेज लगा के कंप्रेशन इसका चेक कर रहा है। तो आपने ये सारी चीज़ें जो आपको इधर मेंशन की गई हैं, ये सारी चीज़ें आपने जो है तो वो चेक करनी है, ठीक है। और इंशाल्लाह आपके साथ मिलते हैं एक नई वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।